डॉक्टर मोहम्मद फाजिल और आला हजरत सर्जिकल एंड ट्रामा सेंटर परिवार की तरफ से सभी देशवासियों को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। बारिश के पानी से बनी बाढ़ जैसी स्थिति। सितारगंज से राहुल वर्मा की रिपोर्ट। ग्राम गोठा के अंदर बारिश के पानी से बनी बाढ़ जैसी स्थिति, सभी ग्रामवासी हुए परेशान। ग्राम गोठा में जानकारी लेने से पता लगा कि सभी के सब अधिकतर गरीब लोग गांव में रहते हैं, जो कि अपना गुजारा झोपड़पट्टी बनाकर कर रहे हैं। काफ़ी लंबे समय से परेशानी का सामना करते चले आ रहे। हर बार जब भी कभी कहीं बारिश होती है तभी उनको नुकसान उठाना पड़ता है। वहीं उपस्थित वार्ड नंबर 11 के मेंबर कुलदीप सिंह ने बताया कि हम यहाँ रास्ते को सही कर करके परेशान हैं, लेकिन हमारा रास्ता हर बार पानी बहाकर ले जाता है, जिसकी वजह से हमें बड़ी ही भारी परेशानी का सामना करना पड़ता है। तो गांव में रहने वाले कई ग्रामवासियों से जानकारी मिली कि उनके घरों में पानी घुस गया है, जिसकी वजह से उन्हें खाना बनाने व रहने के लिए कोई व्यवस्था नहीं हो पा रही है और कोई भी अधिकारी या नेता उनके हाल आकर नहीं पूछता है। कुछ लोगों का कहना है कि प्रधान जी की तरफ से भी कोई हमें मदद नहीं मिल पाती है। बस इलेक्शन के समय में ही कुछ लोग वोट मांगने आते हैं और उसके बाद मुड़कर कभी नहीं देखते हैं। मूसलाधार बारिश से ग्राम गोठा गौड़ी में बहुत ही बाढ़ से आपत्तिजनक स्थिति हो गई है, जिससे सितारगंज से सभी लोगों का संपर्क टूट गया है। राशन पानी के लिए बहुत ही ज़्यादा परेशान हैं और मार्ग में जगह जगह गड्ढे हो गए हैं और पूरी तरह से संपर्क ये सितारगंज से टूट गया है और लोगों को बहुत ही परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इसलिए हम प्रशासन से कहते हैं कि यहाँ पे लोगों को सामग्री अथवा राहत के लिए कुछ न कुछ राहत पेश की जाए। मैं मुस्तकी अहमद ग्राम लड़ापुर से प्रधान पद के भावी उम्मीदवार की तरफ से 15 अगस्त की गाँव वासियों व क्षेत्रवासियों प्रदेशवासियों को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। मैं मुस्तकी अहमद ग्राम लड़ापुर से प्रधान पद के भावी उम्मीदवार की तरफ से 15 अगस्त की गाँव वासियों व क्षेत्रवासियों प्रदेशवासियों को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं।